आती रहती है। ये ले, पहले साफ सफाई कर, फिर फोन मिलेगा। मम्मी मेरे हाथ पैर में बहुत दर्द हो रहा है, मुझसे ये सब नहीं हो पाएगा। तो ठीक है फिर, अगर तुझसे ये सब नहीं हो पाएगा तो तुझे आज फोन नहीं मिलेगा। मम्मी मम्मी मैं जैसे जैसे कह रही हूँ तुम वैसे वैसे करना। ठीक है। हे भगवान तेरी लीला अपरंपार है। मेरा दिमाग खराब हो गया है और तू रुक, तेरी दादी से अभी बताती हूँ। नहीं आंटी जी, ऐसा कुछ मत करना। मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, आप जैसा कहोगी मैं वैसा करूँगा। तो ठीक है फिर, घर की साफ सफाई और पोछा लगा ले। ठीक है आंटी जी। नहीं बाबू तुम ये सब कुछ नहीं करोगे। छोड़ो बाबू, मैं आंटी जी के लिए झाड़ू पोछा क्या लैट्रिन भी साफ कर दूंगा। Hey, hey,